वेलकम टू माय चैनल द बॉन्ग गर्ल एंड दिस इज अर्पिता। सो आज का वीडियो होने वाला है कुकिंग वीडियो। एवरी इंडियन नॉन वेजिटेरियन की जिगर का टुकड़ा होता है चिकन पकोड़ा, तो आज उस खजाने का राज खुलने वाला है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो में जाने से पहले मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके पास जो घंटे ऐसे हिट कर देना है, सो यू विल नेवर मिस एनी वीडियो एंड लाइक कमेंट सब कुछ कर देना। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। इंग्रेडिएंट है पहले चिकन। इधर मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है, अब ज्यादा कम कर सकते हो। इसे आपको लेकर आना है, फिर लेमन जूस एंड सॉल्ट देकर एंड वाटर देकर आपको भिगो के रखना है एटलीस्ट 30 मिनट। फिर आपको अच्छे से वॉश कर लेना है। फिर इधर है मैदा, ये 1 स्पून ही लगेगा। जिंजर गार्लिक मैंने ग्रेट करके रखा हुआ है, आप पेस्ट भी कर सकते हो। 250 ग्राम में 1 अंडा जाएगा एंड 1 किलो में 4 अंडा जाएगा, तो मैंने 1 ही लिया है। इधर है रिफाइंड ऑयल फॉर फ्राई। इधर है अरारूट एंड इधर कुछ ज्यादा ही चीज है, मतलब ये है रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, शुगर, टर्मरिक एंड ब्लैक पेपर। इधर है चिली, अब इसे स्किप कर सकते हो। मुझे तीखा पसंद है इसलिए मैंने ये ऐड किया है। तो पहले मैरिनेट करना है। मैं मैरिनेट आपको लोगों को दिखा देती हूँ। पहले टर्मरिक देती हूँ, ब्लैक पेपर थोड़ा ज्यादा लगेगा, मुझे तीखा पसंद है और ये टेस्ट भी लाता है। नमक, एंड रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा शुगर। ये ऑप्शनल है, अगर आपको लगता है आप देना चाहो तो दे सकते हो। चिली, जिंजर गार्लिक ग्रेट, अंडा। इसे आपको मैरिनेट करके एटलीस्ट 20 मिनट स्टे करना है, वरना जो पकोड़ा है वो स्टिक बनेगा। अरारूट, ये मैंने इतना सा ही दिया है, अगर मुझे चाहिए तो मैं और ले लूंगी। और थोड़ा सा मैदा। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी हैंड्स के। अब मैरिनेट करने के बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा ऑयल, रिफाइंड ऑयल। अब इसे मिक्स कर देना है। सो इसे अब 20 मिनट्स के लिए स्टैंडिंग टाइम देना है। सो मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, अब मैं दूंगी ऑयल। ज्यादा ऑयल इसे देने की जरूरत नहीं पड़ते, तो मैंने इतना ही ऑयल दिया है। इसे गर्म होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तेल गरम हो चुका है, अब मैं एक एक करके चिकन पीस दे दूंगी। आपको ध्यान में रखना है कि तेल ना आएगा। आपको फ्लेम को नॉर्मल मूड में रखना है। अगर आपको जल्दी है तो आप हाई मूड पे रख सकते हो, लेकिन मैंने नॉर्मल मूड पे रखा है। तो इसे मैं देख के अगर आप ज्यादा हाई मूड पे रखो तो ये स्टिक बन सकता है। कलर आप देख सकते हो रेड हो चुका है। अब मैं इसे एक प्लेट में ले लूंगी। सो अब मैं इसे सर्व करूंगी। सो इधर रेडी हो चुका है चिकन पकोड़ा। इफ यू लाइक दिस वीडियो सो प्लीज गिव अ बिग फैट थम्स अप एंड खुद सब्सक्राइब कीजिए। जितने लोगों को बता सकते हो बताइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, एंड उसे ये भी बताइए वो और लोगों को बोले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। टिल देन लव किसेस।